अस्सलाम वालेकुम। आज वीकेंड था और मेरा कुछ खाने पकाने का मूड नहीं था, तो मैंने हस्बैंड से कहा कि कहीं खाने के लिए बाहर चलते हैं। तो वो भी रेडी हो गए। बच्चों से हमने बहुत कहा, लेकिन बच्चे बिल्कुल घर से निकलने के लिए रेडी नहीं थे। यहाँ जनाब हम रेस्टोरेंट पहुँच चुके थे और गाड़ी हमने वैले पार्किंग में लगवा दी थी। रेस्टोरेंट में आज बहुत रश था, बहुत ज़्यादा लोग आए हुए थे। अनयूजुअल रश होने की वजह शायद वीकेंड था, तो वीकेंड पर काफ़ी ज़्यादा लोग घर से बाहर निकलते हैं। तो एनी हाउ हमें काफ़ी देर वेट करना पड़ा, तो हमें उन्होंने वेटिंग एरिया में बिठा दिया था। हम लोग भी बैठे वेट करते रहे, लेकिन तकरीबन 5 मिनट वेट करने के बाद हमें जगह मिल गई थी। मैं और मेरे हस्बैंड काफ़ी अरसे से पोर्शन कंट्रोल पर थे और बहुत सोच समझकर क्लीन ईटिंग कर रहे थे, लेकिन आज हमने पूरा इरादा कर लिया था कि हम अपने साथ खूब अय्याशी करेंगे और माशाल्लाह हमने कोई कसर नहीं छोड़ी खाने पीने में और खूब दिल करके खाया। और जनाब ये आप देख सकते हैं कि मीठे की इतनी ह्यूज वैरायटी थी कि मेरी तो राल ही टपक पड़ी। और मैंने जो इतने अरसे से कंट्रोल कर के अपना वेट रिड्यूस किया था, उसकी तो ऐसी की तैसी हो गई। खैर मैंने भी दिल भर के मीठा खाया और कोई कसर नहीं छोड़ी। तो जनाब ये था हमारा आज का व्लॉग। आज का दिन हमने बहुत मज़े से गुजारा, खूब रेस्ट किया, खाना भी बाहर से ही खा लिया था, इसलिए किचन का भी कोई काम नहीं था। और वापसी पर बच्चों के लिए हमने खाना पैक करवा लिया था।